अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स आप सब कैसे हैं फ्रेंड्स। मेरे पास एक क्यू का मोबाइल है, देख सकते हैं इसका बैटरी कनेक्टर डैमेज है, उसको चेंज करते हैं। ये मैंने उतार लिया हुआ है। अब सबसे पहले इसको नीचे सारे पॉइंट हैं इनको क्लीन करेंगे। देख सकते हैं पॉइंट क्लीन हो गए हैं। तो इसके लिए न्यू बैटरी कनेक्टर ले लिया। तो फ्रेंड अब बैटरी कनेक्टर लग गया हुआ है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।